दोस्तों, हमें कभी भी अपनी छींक को रोकना नहीं चाहिए। चलो जानते हैं क्यों। कैसे हो दोस्तों, मेरा नाम है अर्नव। आज हम बात करेंगे अपनी छींक को रोकना क्यों नहीं चाहिए। जब हम छींकते हैं तब हमारी बॉडी एक बहुत इम्पोर्टेंट रोल करती है। डस्ट, जर्म्स या ऐसी कोई चीज जो नाक में गई हो वो उसे बाहर निकालती है। ये चीजें इतनी छोटी होती है कि हमें आंखों से दिखाई नहीं देता। जब हम छींक रोकते हैं तो ये एक हमारे बॉडी के सुपर पावर को ब्लॉक करने जैसा होता है। जब भी आपको छींक आए तब उसे रोकना नहीं, उसे जाने दो और आपके बॉडी को हेल्दी रखो। और कोई छींके तो उस पर हंसो भी नहीं। चलो आज से फॉलो करते हैं और मुझे फॉलो करना मत भूलना। थैंक यू।